Hi Bubbles, let's see what I eat in a day. Tomorrow is my brother's birthday as well as Ganpati Puja, so let's do the prep. Started my morning with a glass of water. Had this kala chana. थोड़ी देर बाद I had this idli with नारियल की चटनी and टमाटर की चटनी. फिर हम लोग निकल गए डीमार्ट के लिए क्योंकि कुछ ग्रोसरीज लेना था. ऑन द वे इतना ज़्यादा बारिश हो रहा था, मौसम वाज लाइक सो गुड. देन वी रीच द डेस्टिनेशन और फिर मम्मी को जो भी ग्रोसरीज वगैरह लेना था उन्होंने ले लिया. आई कैन प्ले लाइक दिस फॉर आवर्स, जो कि हो नहीं सकता. आप लोग भी करते हो क्या? प्लीज़ लेट मी नो. फिर हमने बिलिंग वगैरह कराया एंड वी जस्ट केम आउट एंड मौसम साफ था, बारिश नहीं हो रहा था बट अच्छा लग रहा था मौसम. देन आई केम होम, मेड सम पास्ता फॉर माई सेल्फ, हैड दैट. एंड शाम को और थोड़े कुछ चीज़ें खरीदना था पूजा पर्पस और अगेन बर्थडे पर्पस, तो हम बाहर गए, हमने वो सब खरीदा. बहुत ज़्यादा ट्रैफिक था. रात को घर आके मेड दिस सैंडविच फॉर माई सेल्फ एंड हैड अ जलेबी. दैट्स ऑल फॉर द डे गाइस. बाय बाय.